Morning. In the last lecture, we studied about a statement interface, and in a program, I described how to use connection and how to connect the database with the help of connection interface. And I also write the program to create the table into the database from our Java program. And today we are going ahead, and today I am going to describe how to insert the data in a table from our Java program. So first of all, we need to create connection. So here the connection interface has been declared and it is initialized with null. The statement interface is also declared as null and printWriter class. In doGet method, we use the try and catch, and now I am going to create the connectivity with the database. So first we use class dot forName and write the code of loading the driver. oracle.jdbc.oracle-driver. Then we use the driver manager class to create connection and store that connection into the connection interface. Driver manager dot get connection, and here we will write jdbc:oracle:thin:@localhost:1521:port_number:xe:database-name and double quotes, then comma, and we write the username and comma password. So now our database is connected and the connectivity is stored into the object of connection interface. Now we create the statement, and to create the statement we will use the method of connection interface. There are two methods, we know that: execute query and execute update. I am using here create statement. The create statement of interface connection will return the statement object. So we create the statement, and a statement has been stored into the object of statement interface. Now we will use the execute update method. So st.execute update, and I am writing insert into student. Student is the table name. So I am writing here the student table name. You can write what the table you have created in your database, you write your own table names. And I am inserting values. Insert into double quotes ke andar. Ye sab kuch double quotes mein likha jayega. So insert into student values. Phir yahan पैरेंथेसिस देंगे और यहाँ पे हम लोग वैल्यू लिखेंगे. जैसे हम इंसर्ट करते हैं, अगर हमारा एसक्यूएल में हम डायरेक्ट इंसर्ट कर रहे होते हैं तो हम ये क्वेरी कैसे लिखते हैं? इंसर्ट इनटू
टेबल नेम, स्टूडेंट, और यहाँ पे जैसे हम देते हैं जो वैल्यू हमारा हो, जैसे राम। तो सिंगल कोट्स के अंदर फिर कॉमा, जैसे ये नेम हो गया। दूसरा अगर हम लेते हैं एड्रेस, तो फिर यहाँ हम देते हैं सिंगल कोट्स में जो भी हमारा एड्रेस है, जैसे मुजफ्फरपुर, फिर सिंगल कोट क्लोज और कॉमा। अब अगर हमारा तीसरा कोई वैल्यू है जैसे पासवर्ड, तो वो पासवर्ड भी जैसे ABC, और उसके बाद अगर कोई न्यूमेरिकल है, नंबर है, जैसे एज है 32, और अब हम इसको सेमी कॉलन देते हैं। तो क्रॉस, ये ही चीज यहाँ हम लोगों को लिखना है अपने जावा के कोड में। तो वैल्यूज में हम लोग क्या देंगे, सिंगल कोट में जो भी हमारा वैल्यू है, फिर कॉमा लिखेंगे, फिर अगर हमारा टेबल में एड्रेस है दूसरा कॉलम, तो हम एड्रेस लिखेंगे, फिर तीसरा कॉलम जो हमारा पासवर्ड है, जैसे ABC123 हम ये पासवर्ड दे दिए, फिर एज का कॉलम है तो जो भी एज है। तो ये इस तरीके से जैसे हम लिखते हैं उसी तरीके से डबल कोट्स में यहाँ पे लिख देंगे, और अब डबल कोट्स को बंद करेंगे और हमारा ये मेन बंद हो जाएगा। अब ये एग्जीक्यूट अपडेट का हम लोग यूज कर रहे हैं। तो एग्जीक्यूट अपडेट क्या रिटर्न करता है, इंटीजर वैल्यू। तो हम एक इंटीजर वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं, int i इक्वल टू 0। यहाँ पे i पे ये वैल्यू आएगा। तो i पे क्या वैल्यू आएगा, हम जानते हैं कि जितना भी अपडेशन होगा, जितने कॉलम पे अपडेशन होगा, उतना नंबर रिटर्न होगा। जैसे यहाँ पे एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम पे हमारा अपडेशन हो रहा है, तो i में 4 का वैल्यू रिटर्न होकर के आएगा। अब हम कैच बंद करेंगे ट्राई को, और यहाँ कैच लगाएंगे, एक्सेप्शन देंगे, एक्सेप्शन ए, और एक्सेप्शन को प्रिंट जैसे करते हैं कर लेंगे। यहाँ पे हम एक काम और कर लेंगे, हम फाइनली लगाएंगे, और फाइनली में हम फिर ट्राई कैच के अंदर चेक करेंगे इफ आई इज ग्रेटर देन 0। आई अगर 0 से बड़ा है, इसका मतलब है कि अपडेशन हुआ है टेबल में, और अगर आई 0 से बड़ा नहीं है, यानी आई में 0 है, यानी अपडेशन नहीं हुआ है, जब यहाँ कोई भी एग्जीक्यूशन होगा टेबल के अंदर, तो आई में वैल्यू रिटर्न होगा। अगर नहीं होगा तो आई में कोई वैल्यू नहीं आएगा, 0 रह जाएगा। तो हम क्या करेंगे कि अगर आई का वैल्यू 0 से बड़ा है, तो हम लोग कॉल डॉट कमिट करेंगे। कमिट का मतलब हमारा जो चेंजेज है वो सेव हो जाना चाहिए, नहीं तो एल्स में कॉन डॉट रॉल बैक कर देंगे। रॉल बैक का मतलब कि ये कमिट और रॉल बैक, ये दो कमांड्स हैं जो ओरेकल या किसी भी डेटाबेस में हम लोग यूज करते हैं। कमिट से हम सेव करते हैं अपने चेंजेस को, और रॉल बैक से अनसेव्ड करते हैं अगर कुछ गलत हो गया है तो। तो हम लोग यहाँ पे वो वही काम यहाँ पे कर लेंगे कि अगर हमारा अपडेशन हुआ, यानी चेंजेज हुआ हमारे डेटाबेस में, तो हम कॉन डॉट कमिट कर दिए। कॉन कमिट, यहाँ पे एक मेथड भी दिया गया हुआ है कनेक्शन इंटरफेस में, और रॉल बैक भी एक मेथड है कनेक्शन इंटरफेस में। तो इसका काम वही है, ये कमिट सेव करेगा और रॉल बैक चेंजेज को अंडू कर देगा। उसके बाद हम इस ट्राई को बंद कर लेंगे, यहाँ पे भी कैच लगा देंगे, और अपना जो एक्सेप्शन हम जैसे करते हैं कर लेंगे, फिर इस फाइनली को बंद कर लेंगे, अपना मेथड बंद कर लेंगे। तो ये हमारा काम हो गया, हमारा जो भी अभी चेंजेस इंसर्शन करना था वो हो गया। लेकिन अभी यहाँ पे जो हम लोग इंसर्शन कर रहे हैं वो एक कॉन्स्टेंट वैल्यू से कर रहे हैं। जैसे हम यहाँ पे फिक्स वैल्यू ले लिए, राम, मुजफ्फरपुर, ABC123 और 32, ये फिक्स वैल्यू है। बट हम फिक्स वैल्यू पे काम तो करेंगे नहीं, क्योंकि जब हम इंसर्शन करेंगे तो हमारा वैल्यू है वो HTML पेज से आएगा, और जो वैल्यू HTML पेज से आएगा वो वेरिएबल पे आएगा, और उस वेरिएबल का यहाँ पे हम इंसर्शन करेंगे। तो उसको करने के लिए प्रोसेस यही होगा, लेकिन वहां पे हमको ध्यान रखना होगा कि हमारा जो ये सिंगल कोट और कॉमा है ये रहना चाहिए, वेरिएबल के साथ वो जाना चाहिए। मैं अभी इसको दिखा देता हूं। जैसे
यहाँ पे जो मैंने कांस्टेंट वैल्यूज लिया था, इसको हम इसको मिटा देते हैं, फ्रेश लिखते हैं यहाँ पे। आप लोग सब लोग फ्रेश देख लो, इसको यहाँ से मिटा देते हैं। तो मान लेते हैं कि जैसे हमारे प्रोग्राम में जो वैल्यू है, जैसे हमारा वैल्यू आया है, हम स्ट्रिंग वेरिएबल्स लिए हुए हैं, एन पे जो यूजर का नाम आया है, हम अभी यहाँ पे रख देते हैं, यहाँ पी पास पे पासवर्ड आया है यूजर का, वो हम लोग रिट्रीव करेंगे। जैसे HTML से रिट्रीव करते हैं रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर, वैसे हम रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर से वैल्यूज रिट्रीव करेंगे, वो प्रोसेस आप लोग खुद करेंगे। और फिर हम एड्रेस वेरिएबल पे जो भी एड्रेस है वो ले लेते हैं, और एज लेने के लिए हम इंट ले लेते हैं, इंट एज इक्वल टू जो भी वैल्यू लेना है यहाँ पे अभी हम फिलहाल रख लिए। अब आई इक्वल टू एसटी डॉट एग्जीक्यूट अपडेट, अब यहां पे हम लोगों को वेरिएबल पास करना है, तो हम क्या करेंगे, जैसे n वेरिएबल, तो हम सिंगल कोट यहां पे ले लिए और डबल कोट से बंद कर लिए, इतना इंसर्ट इनटू स्टूडेंट। अब यहाँ पे हम सिंगल कोट ले लिए और डबल कोट से इसको हम इसको यहाँ पे बंद कर लिए, सिंगल कोट हमारा आ गया, प्लस देंगे और फिर वेरिएबल, फिर प्लस दिए, ये वेरिएबल आ गया बीच में सेपरेटली, फिर प्लस देने के बाद डबल कोट्स में इसका सिंगल कोट यहाँ पे दे देंगे और फिर एक कॉमा दे देंगे, फिर ये डबल कोट्स बंद कर लेंगे। फिर दूसरा जो हमारा वैल्यू है वो भी स्ट्रिंग टाइप का है एड्रेस, तो उसका सिंगल कोट यहाँ पे लिख देंगे, फिर एड्रेस यहाँ पे लिख दिए, फिर प्लस इसका सिंगल कोट बंद करेंगे, कॉमा देंगे, तीसरा भी हमारा स्ट्रिंग है तो उसका भी यहाँ सिंगल कोट दे देंगे और डबल कोट बंद करेंगे, फिर प्लस पास पासवर्ड हमारा, फिर प्लस इसका डबल कोट ओपन होगा, इसका सिंगल कोट आ गया, फिर कॉमा आ गया। अब तीसरा न्यूमेरिकल है तो उसके लिए हमको सिंगल कोट का जरूरत नहीं है, तो हम यहाँ प्लस दे करके सीधे एज लिख दिए, एज हमारा आ गया। अब हम फिर यहाँ प्लस देंगे और डबल कोट्स में इस पैरेंथेसिस को डाल देंगे और हमारा जो ये स्टेटमेंट का पैरेंथेसिस है इसको लगा देंगे और सेमीकोलन हम फाइनल बाहर में दे देंगे। तो जब हम वेरिएबल्स को पास करेंगे तो इस तरीके से सिंगल कोट्स का यूज करना है हम लोगों को, क्योंकि अगर हम सिंगल कोट छोड़ देंगे सीधे वेरिएबल लिख देंगे तो डेटाबेस में वो इंसर्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि डेटाबेस में वो वेरिएबल एज इट इज पहुंचेगा। अब क्या होगा, ये कैसे जाएगा डेटाबेस में, डेटाबेस में ये जाएगा एन का वैल्यू राम, ये सिंगल कोट इसका यहाँ आ गया, फिर कॉमा, फिर एड्रेस का वैल्यू, ये सिंगल कोट इसका यहाँ और यहाँ एड्रेस का वैल्यू मुझ, फिर ये कॉमा, फिर ये सिंगल कोट, फिर पास का वैल्यू ए बी सी 1 2 3, फिर इसका सिंगल कोट, फिर ये कॉमा और एज न्यूमेरिकल है तो एज का वैल्यू सीधे डायरेक्ट, तो ये इस तरीके से पहुंचेगा, सिंगल कोट भी पहुंचेगा, वैल्यू भी पहुंचेगा। इसलिए सिंगल कोट कॉमा सबको हमको वहां भेजना है, इसलिए सिंगल कोट और कॉमा को डबल कोट्स के अंदर यहाँ स्टेटमेंट के फॉर्म में लिखेंगे, बाकी सब सेम रह जाएगा आगे। तो इस तरीके से हम इंसर्शन कर सकते हैं डेटाबेस में जावा के थ्रू। तो सब लोग इसको करेंगे, करने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो दे कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन व्हाट्सएप फोन नंबर, एंड आई ऑल्सो एक्सेस देयर प्रोग्राम्स थ्रू एनी डेस्क। थैंक यू।